देखिए गाइस कितनी भीड़ है। ये लखनऊ से जाकर चंडीगढ़ जाने वाली गाड़ी है जो कि यमुनानगर स्टेशन पे है। इसके तो स्लीपर कोच भी जनरल कोच की तरह लगते हैं। देखिए कितनी भीड़ है इसके अंदर, कैसे इसके अंदर गुजारा हो सकता है वो तो सफ़र करने वाले को पता होगा इस बारे में। ये सारे के सारे ICF कोच हैं जिसके लोकोमोटिव WAP7 WAP7 लोकोमोटिव है जो तुगलकाबाद को लोको साइड का इंजन है। ये 22 कोच वाली है इंजन।